हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम आपको बड़ी इलायची या काली इलायची के फ़ायदे और यह कौन सी बीमारी में काम आएंगे, यह बताने जा रहे हैं। आपके घर में बड़ी इलायची या कुछ लोग इसको बड़ा इलायचा भी कहते हैं, ज़रूर होंगी, जो कि गरम मसाले में पड़ती है या फिर बिरयानी में खड़ी डाली जाती है। तो देखते हैं यह किस तकलीफ में काम आती है। फ्रेंड्स, जब आपको सर्दी जुकाम हुआ हो या कफ वाली खांसी हो रही हो, तो आपके लिए इसका उपयोग बहुत लाभकारी रहेगा। अगर आपकी छाती में बहुत कफ कफ भर गया हो, सांस लेने में तकलीफ हो, तब भी इसका उपयोग ज़रूर करें। इसको कैसे उपयोग में लाना है, यह देखते हैं। हमने 6 इलायची को छील के इसके दाने निकाल लिए हैं। अब इसको गैस पे आपको तवे पे सेकनी है। इसको कुरकुरे होने तक सेकना है। ध्यान रखिए यह ज़्यादा काला ना हो जाए। थोड़ी धीमी आंच में या मध्यम आंच में आप इसको सेक सकते हैं। बस तैयार है यह दाने। आपको बस इसको एक टाइम में इसके 3 भाग करने हैं। 2 इलायची के दाने एक बार में आपको चबा जाने हैं। बस हो गया आपका इलाज। इसके बाद थोड़ी देर तक पानी ना पिए। इसको दिन में 3 बार लीजिए। ऐसा आप 2 से 3 दिन कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तकलीफ है तो आप 4-5 दिन भी कर सकते हैं। यह खाने में बिल्कुल ही बुरी नहीं लगती है। और आप देखेंगे कि आपको जुकाम में, खांसी में, कफ में बहुत ही आराम मिला है। इसको हो सकता है कि ये 1 से 1.5 दिन में ही आपको आराम दे दे। आजकल के कोरोना वाले माहौल में भी इसको ज़रूर आजमाइएगा, क्योंकि ये भी लंग से रिलेटेड ही है। आशा करते हैं आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।